नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल अपेक्स कंप्यूटर में। जैसा कि मैंने पहले वीडियो में आप लोगों को काफी कुछ बताया है, लेकिन मैंने आपको शुरू में बताया था कि मैं आपको कंप्यूटर कैसे असेंबल करते हैं और कंप्यूटर को हम बनाने में क्या क्या पार्ट्स की हमें आवश्यकता होती है और हम उसको कैसे असेंबल करते हैं, उसमें कैसे विंडो डालते हैं। आज मैं उसके बारे में पूरी आपको जानकारी दूंगा और शायद ये जानकारी आपके लिए रोचक रहेगी। आप भी इसको घर में कभी अगर पार्ट से लेके आते हैं तो आप भी घर में असेंबल कर सकते हैं। इसको देख के काफी कुछ सीखने को मिलेगा, तो देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल अपेक्स कंप्यूटर। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अगर हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर लें, जिससे कि आपको नई रोचक जानकारियां मिलती रहें। तो शुरू करते हैं कैसे हम एक कंप्यूटर का असेंबल करते हैं, उसके लिए हमें क्या क्या पार्ट्स की जरूरत पड़ती है। जैसे आप ये देख सकते हैं, ये SMPS है और ये हमारी रैम है, ठीक है, और ये मदरबोर्ड है। आप देख सकते हैं इसको मैंने खोल दिया। ये हमारा बोर्ड है, जैवनिक का बोर्ड है, इसमें प्रेशर लगा हुआ है। अब मैं इसको कैसे फिट करेंगे देखो बताता हूँ। और ये हमारा कैबिनेट है, आप देख सकते हैं कंपनी का ये जो कैबिनेट है, ये कंप्यूटर एक है वो ऑटोमेटिक है, जिसको मेरे को असेंबल करने हैं। मैंने सोचा कि क्यों ना इस चीज़ की जानकारी मैं आप लोगों तक पहुँचा दूँ, जो कि आपको काफ़ी उपयोगी रहेगी, आपको काफ़ी सीखने को मिलेगा। तो शुरू करते हैं, ठीक है। आप लोग सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंप्यूटर में बोर्ड को इसके साथ फैन और प्रोसेसर के साथ आप फिट कर दीजिए। ये हमारा प्रोसेसर होता है और ये हमारी रैम स्लॉट होती है, आप देख सकते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले फैन को फिट करेंगे, ठीक है। तो फैन, ये हमारा फैन है, ये पूरी पेस्ट होता है, इसको हम पूरी पेस्ट कहते हैं, जिससे कंप्यूटर को हीट होने में, जो कंप्यूटर हीट होता है वो हीट होने से तो बचाता है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसके ऊपर पूरा लगा देंगे, कनेक्शन में बहुत बढ़िया करके इसके ऊपर रख देंगे। अब ये कंप्यूटर को जो है हीट होने से बचाता है। जो कंप्यूटर अगर आप जब रनिंग करेगा, रनिंग करने में जो हीट होती है, हीटिंग को कम करेगा। तो हम इसके ऊपर बढ़िया करके लगा दिया। पैनल इसके नीचे लगाएंगे, और इसको हम ऐसे करके कस देंगे। लेकिन कसने से पहले आपको पता होना चाहिए कि CPU का जो फैन है, फैन की पावर सप्लाई इसमें लगेगी, ठीक है, CPU की। तो हम इसको इस साइड से ऐसे करके रखेंगे, ताकि जो है हमें तार जो है प्रॉब्लम ना करे लगाने में, ठीक है। तो मेरा आ गया पेचकस, ये रहा। तो और इसको कस देंगे। तो ये मैं इसमें वायर फिट कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये जो है SMPS, यहाँ CPU की पावर वही फैन की, CPU फैन के इसमें लगा देंगे ताकि ये लगे। और मैं इसमें रैम फिट कर देता हूँ। ये 2 GB की DDR2 रैम है, G48 बोर्ड है, G48 42 प्रोसेसर के साथ लगा हुआ है। तो आप इसको देखते रहिए, ठीक है। तो भाई कृष्णा कैसा लग रहा है? बढ़िया, बढ़िया है। तो हमारे कृष्णा भाई हैं, असिस्टेंट हमारे बढ़िया आदमी, वो हमारी पूरी वीडियो बनाने में सहायता करते हैं। तो आप भी देखते रहो कैसे इसको करना है। ये हमारा फिट हो गया, तो मैं इसको हटा देता हूँ क्योंकि ऐसा कोई काम नहीं होता है, ठीक है। ये हमने लागू कर दिया। अब मैं SMPS को खोलूंगा। ये SMPS ले दिया हूँ, ये SMPS है। SMPS के बारे में मैंने पिछली वीडियो बता दिया था, सप्लाई का काम होता है इसका, तो मतलब में क्या क्या पार्ट्स होते हैं, कैबिनेट का एक भाग होता है। और बोर्ड के बारे में आपको पहले बता दिया है। इसको खोलेंगे, इसको अनबॉक्स करके हम लोग क्या करेंगे, इसको बढ़िया करके पैक करेंगे। इसके साथ कैबिनेट, ये हमारी कैबिनेट है। ये हमारे पुराने कबाड़ वाले हैं, कबाड़ का मतलब हो गया ऐसे पार्ट्स जो हमारे पुराना रिपेयर का काम होता है, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट्स धीरे खोलते रहेंगे तो आपको जानकारी दे करेंगे। ये होती है मेन बॉडी, कैबिनेट बोलते हैं इसको। आप देख सकते हैं इसको कैसे खोलना है। आप इसको ओपन करिए ऐसे, ठीक है। तो ओपन करने के बाद इसको जरा खिलाफ रखिए और इसको ये हमारी
ये है आपका कैबिनेट, ठीक है। कैबिनेट मेन बॉडी होती है, इसमें सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बॉडी अपने सीपीयू का कंप्लीट बॉडी से फिट की जाती है। मैं बताऊंगा आपको कैसे करना है। और इसको आप हम हटा देंगे, ढक्कन है ढक्कन हटा देंगे और इसको कैसे रखेंगे। थोड़ा सामान होता है आपको उसमें लगेगा, लेकिन कोई नहीं, आप इसको देखते रहो, समझते रहो कैसे कैसे करना है। आपके लिए बड़ी बेनिफिट से भी रहेगा। ये हमारे इसके पेज हैं, पेज बहुत कम आते हैं भाई। इसके अंदर ये जो है पेज के कसने के लिए लगा देंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं कैसे लगाना है इसके अंदर, बढ़िया करके कैसे करके कस देंगे इसको। बता दो आपको एसएमएस एस्टिमेट करनी, ये एसएमएस पकड़ी और इसको आप ऐसे करके रखेंगे और इसको लगा देंगे। इसके बाद इसको जो है इसमें 40 किलो उमेश के बैठ जाता हूँ, बैटरी का सकता है और अब मैं बोर्ड फिट करूँगा कि मदरबोर्ड कैसे फिट करते हैं। सबसे पहले इस पैनल को लगाएंगे, इसमें ताकि अर्थिंग ना लगे, इसलिए इसको लगाया जाता है ताकि करंट ना लगे। कभी ऐसा होता है कि किसी को बस घर में बोलते हैं कि कंप्यूटर में करंट लग रहा है, तो आप इसको इसके नीचे कुछ ऐसा सप्लाई लगा दें जिससे कि आपको करंट ना लगे, ठीक है। तो फिट करके बढ़िया ऐसे करके इसके ऊपर बैठना आसानी हो जाएगी। ये हमारा इसका वो है पत्ती है मदरबोर्ड की, ठीक है। अब इसको हम लोग ऐसे मजबूती के साथ कर सकते हैं, ये ऐसा। ये मदरबोर्ड है, अब इसको पकड़ेंगे और इसको ऐसे करके फिट कर देंगे, बिल्कुल सटीक बैठ जाना चाहिए सांचे में बिल्कुल। ओके, बहुत बढ़िया। और पेंच पकड़ेंगे, पेंच से इसको कस देंगे मजबूती के साथ ताकि बोर्ड हिले डूबे ना। ये हमारा बोर्ड फिट हो गया, आप देख सकते हैं। ये मैंने मजबूती से कस दिया है। हम आपको बताऊंगा सप्लाई को कैसे लगाना है। ये एसएमपीएस की सप्लाई है, ये होती है पावर सप्लाई की जो पावर देती है, ठीक है। ये हम इसको ऐसे करके फिट कर देंगे मजबूती के साथ। और साथ में ये डिस्प्ले के लिए होती है, तो उसको हम फिट कर देंगे। ये हार्ड डिस्क में लगती है केबल, हार्ड डिस्क और इसके लिए होगी। और ये हमारी है आगे फ्रंट की यूएसबी और स्टार्ट करनी होगी। ये हमारा इसको बोलते हैं, ये हमारा है ऑडियो। फ्रंट ऑडियो में जो आती है उसके ऑडियो के लिए होता है कनेक्टर, जो उसमें कनेक्टर लगे इनके लिए होता है। ये दोनों हमारे काम करते हैं, यूएसबी और ऑडियो के लिए। ऑडियो माइक लगता है आगे से, उसके लिए होता है। और ये हमारे होते हैं सप्लाई वाले ऑन ऑफ और स्टार्ट बटन होते हैं। तो सबसे पहले हम लगाएंगे सप्लाई वाला, लगाएंगे ऑन वाला, फिर हम लगाएंगे हार्ड डिस्क का, यहाँ पे हार्ड डिस्क लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद लगाएंगे हम स्टार्ट वाला, स्टार्ट एक हार्ड डिस्क के साथ लग जाएंगे यहाँ पे, और ये प्लस माइनस लगा देंगे। ये हार्ड डिस्क है, आप देख सकते हैं 5 GB हार्ड डिस्क है ये। तो अब मैं इसको कैसे इसमें लगाऊंगा आपको देखते रहिए। हो सकता है कि थोड़ा लंबी वीडियो हो और बोरिंग हो, आप इसको देखते रहिए, समझ जाएंगे कि आप कैसे इसको फिट करना है। इसको सांचा हर किसी का अपनी जगह पर अलग अलग सांचा होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये पकड़ा तो इसमें ऐसे फिट कर दिया,
ठीक है, आप देखिए ये हमारी साटा केबल है, इसको साटा केबल बोलते हैं। ये अभी मतलब बोर्ड को हार्ड डिस्क पे कनेक्ट करने के काम आती है। ये साटा केबल है, ठीक है। ये साटा केबल पकड़ेंगे, बोर्ड में फिट कर देंगे ऐसे, और बोर्ड के साटा केबल के साथ एक पावर वाली केबल रखी है, ये होती है पावर केबल, ठीक है। हार्ड डिस्क पे इसमें फिट कर देंगे अंदर से मजबूती के साथ, ये फिट होगी हमारी फिट होगी के साथ फिट होगी। और आप देखेंगे इसको हम ऑन होता नहीं होता, तो आप इसको बढ़िया करके देखते रहे, फिट करेंगे, सारा सामान हटा दीजिए अंदर से। मेरे हिसाब से कंप्यूटर ऑन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अब देखें ये ऑन होता है या नहीं होता है, कोई कनेक्शन या कुछ लगा तो नहीं है। ये हमारे कीबोर्ड और माउस की केबल है, ऐसे ये हमारी पीछे केबल है, और ये हमारा पावर केबल है। ऑन करेंगे, ऑन से ऑन होगी, ये बड़ी पावर वाला है, ऑन हो गया। और हम इसमें पेंडर बूटेबल पेंडर लगा देंगे, ये बूटेबल पेंडर है। और इसमें हमने मेरा प्रोसेसर खराब था, मैंने दूसरा प्रोसेसर चेंज कर दिया, आप देख सकते हैं। तो मैंने प्रोसेसर लगा दिया, ठीक है। क्योंकि ये डिस्प्ले नहीं आता तो मैं इसको हटा दिया, क्योंकि प्रॉब्लम हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, कुछ भी हो सकता है, खराब भी हो जाते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। वारंटी में है, टेंशन नहीं है, हो जाएगा, नया मिल जाएगा। अब हम इसको बढ़िया करके दोबारा कस देंगे, क्योंकि वो प्रॉब्लम कर रहा था। ये देखिए, इसको हमने बढ़िया करके कसना है, हमारा काम है इसको हम कसें, ठीक है। ये हमने पूरा कंप्लीट फिट कर दिया, प्रोसेसर खराब था, मैंने चेंज कर दिया। अब देखेंगे कि इसमें डिस्प्ले आ रहा है नहीं आ रहा है, ठीक है। ये बूटेबल चालू है सर, तो ये बूटेबल पेन ड्राइव है, इसका मैं बूटेबल बनाया, विंडो 7 डालूंगा। मैंने अलग से कहा कि विंडो 10 डाल दूंगा, लेकिन अभी विंडो 7 पड़ी तो डाल देते हैं, ऐसा कुछ नहीं। ये हमारी स्टार्ट करेंगे, और इसमें मेरे हिसाब से डिस्प्ले आ जाना चाहिए, और ये आ गया हमारा डिस्प्ले, आप देख सकते हैं। अब हम विंडो को, ये 5 GB हार्ड डिस्क है और 100 डिस्क है, हमारी बूटेबल पेन ड्राइव। अब हम इसको जल्दी जल्दी मिसिंग ऑपरेटिंग ध्यान रख जाता है। ये हमारा आयुष है, आप देख सकते हैं। इसमें आप डेट एंड टाइम भी जो है सेट कर सकते हैं, इसमें डेट एंड टाइम सेट है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। और दूसरा भी इसमें चेंज कर लिया, इसके से दूसरे चेंज कर लिया, मेरे को टाइम पे करना है। तो आप देख सकते हैं हमारा कंप्यूटर जो है संदर्भ हो चुका है, बढ़िया करके आप इसको बना के फिट कर देंगे। तो अब ये हमारी डिस्प्ले आ चुकी है। नेक्स्ट वीडियो में आपको अभी विंडो इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे, विंडो 7 और विंडो 10 जो भी डालनी है वो कैसे इंस्टॉल करेंगे, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ। फिलहाल मैं इसको पैक कर देता हूँ बढ़िया करके, ताकि कस्टमर पूछ जाए, उनको लगे कि हमें बढ़िया चीज, ठीक है। तो आप देख रहे हैं हमारा वीडियो चैनल, ये हो गई हमारी असेंबली पूरी कंप्लीट, ओके।